We are happy the way we are. The family, the office, and the bar. The extent of personal satisfaction varies, but we go where the life carries. Turn back and reflect to a point of a time when you had maximum of life. Those 4 years, though not alight. The TT room gathers all the fun around. Common room echoes with the utmost sound. 15,000 books of the library makes you the bond. We are sure you will never forget the placement bond. So, we are here with alumni chapter meet, where the alumni of SRI City will get to hobnob with the young blood, relive their past experience, and share their success stories. So, I invite Shipra Gupta from Chemical Engineering and Sonali from Electrical Engineering. Please come on the stage. So here we have Shipra Gupta from Chemical Engineering. She got placed in the UPL. And we have Sonali from Electrical Engineering. She got placed in the FMC Cheminova India Limited. I am the host of today's event, Monika Jadia, and I welcome you all with great pleasure and excitement. So first of all, can we have a brief introduction that how did you reach this stage? Hello. I am Shipra Gupta from Chemical Engineering of SRI City. I have done my schooling from Sri Gattu Vidyalaya here in Ankleshwar itself. And I have joined SRI City in 2014. And I got placed in UPL in 2018. So since then I am in UPL working as a process engineer in tech transfer department. Okay. And Sonali? Hello, my name is Sonali and I have done my schooling from Sri Gattu Vidyalaya. And I have connected with SRI City in 2014. Then I have done my master's in 2018. And since last year, I am working with FMC Cheminova as an electrical engineer. We are very much excited to know about your journey. So let's get reunite to ignite the old memories. So this show is divided into 5 segments. We will start with our first exciting game. That is Never Have I Ever. हमारे पास दो words हैं. इसमें लिखा है आई हैव एंड आई हैव नेवर. ठीक है, अगर आपने किया है तो आई हैव और आई हैव नेवर. ठीक है, ओके. उसके बाद कर दूं? हां हां, रुको आप टाइट करते हैं. उसके बाद में फर्स्ट क्वेश्चन इज, नेवर हैव आई एवर बंक द क्लास. आई हैव नेवर. वाह, तो कौन सी क्लास होगी वो पहली? इट वाज ट्रिपल ई. ट्रिपल ई, अच्छा. कौन से सर थे? फिर सेकंड क्वेश्चन, नेवर हैव आई एवर गॉट रेड हैंडेड व्हाइल यूजिंग मोबाइल. ओके, तो किसका लेक्चर था? नहीं, एक्चुअली लेक्चर नहीं था, लेक्चर स्टार्ट होने वाला था, फैकल्टी आ रही थी. अच्छा, एईएम का पूरी मैम आते ही ले लिया. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज, नेवर हैव आई एवर सबमिटेड डुप्लीकेट सर्टिफिकेट्स फॉर लीव. ना, कभी नहीं. दूसरा क्वेश्चन, नेवर हैव आई एवर मेड फनी नेम्स ऑफ प्रोफेसर्स. ओहो, जैसे नाम क्या बनाए थे? किसके बनाए थे वो नहीं पूछेंगे, नाम बनाए क्या थे? सिंघम. अच्छा, और टोपी. ओहो, फेवरेट थे तुम्हारे. ओके, नेवर हैव आई एवर गोस्टेड अ पर्सन. नहीं, ये तो नहीं करेंगे. कैसा क्वेश्चन है? Never have I ever carried cheats in exam hall. No. Never have I ever completed my assignments by junior. Not junior, but classmates. तो आई होप जितने भी हमारे रिस्पेक्टेड फैकल्टीज थे वो ये चीज देख रहे हैं और उनको पता चल गया हो कि उनके पीछे क्या चल रहा है. ओके, मूविंग टू अवर नेक्स्ट सेगमेंट, दैट इज सम शेयरिंग क्वेश्चंस. ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन इज कि मान लो आपको एक चांस मिले पास्ट में जाने का. ठीक है, अब आपके माइंड में आ गया होगा कि भाई वापस कॉलेज सब फ्रेंड्स के साथ रहना और फिर घर पे जाके वापस कोई पार्टीज या ऐसा कुछ. उसमें आपको एक केस दे दिया जाए कि आप या तो वो सब वापस एंजॉय करके आ सकते हो या आप एक ही चीज़ वो
चेंज करके आ सकते हो, जो टर्निंग पॉइंट होता है वो, तो आप क्या प्रेफर करोगे, मतलब वापस आपको वो लाइफ जी के आनी है या कुछ चेंज करके आना है? लाइफ जी के आनी है। अच्छा हाँ, क्योंकि कुछ ऐसा पॉइंट नहीं था, मजे तो किए नहीं थे। अच्छा, एसआरआई सिटी में ओ, और वो मजे फिर से करने हैं, वापस करने हैं, वो मिस करते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन मुझे शिप्रा से पूछना है कि आपका क्या रिएक्शन था जब आपको पहली बार मतलब पता चला कि ओ माई गॉड मेरी मतलब आई गॉट सिलेक्टेड इन UPL, सो व्हाट वाज योर रिएक्शन? ओके, सो उसके पीछे भी एक स्टोरी है, स्टोरी इन द सेंस के 30th मार्च 2016 हमारा प्री मतलब जो इंटर्नशिप के लिए जो आता है कंपनीज, उसके लिए UPL आया, राइट? सो एज यूजुअल वी नीड टू सिट फॉर अ रिटर्न एग्जामिनेशन, गो थ्रू अ प्री प्लेसमेंट टॉक, एंड देन दोज हु आर सिलेक्टेड हैव टू गो फॉर इंटरव्यू, पर्सनल इंटरव्यू, करेक्ट? सो प्री प्लेसमेंट टॉक, अरे उस दिन पता है वैन में भी झगड़ा हुआ था, बहुत बड़ा। उसमें ऐसा था कि यहाँ वी नीड टू रीच, आई नीड टू रीच बिकॉज इट वॉज माई इंटरव्यू, सो आई नीड टू रीच कॉलेज बाय 8:45-8:50 मार्क्स। कॉलेज चालू होता है 9:15 को, 9:30 क्लासेस चालू होते हैं। सो वैन वाले सारे लाइक तेरे वजह से हम जो क्यों जल्दी आए। अच्छा, तो मेरा दिमाग वैसे घुमा हुआ था। अच्छा, हाँ। तो वैन ने वो लोग वैसे ही सुना रहे थे मुझे, ठीक है, उसके बाद ठीक है चलते हैं। आई रीच कॉलेज, कॉलेज आने के बाद बाल बनाए वापस से, पहना हुआ था ड्रेस, एट दैट टाइम देर वर नो फॉर्मल्स, फॉर्मल्स फॉर गर्ल्स वॉज सलवार चूड़ी। अच्छा, ओके, हाँ। तो सलवार सूट पहन कर आओ, दैट वॉज फॉर्मल्स फॉर गर्ल्स। सो सलवार सूट पहन कर अपन तो आ गए। Then we had pre-placement talk for UPL. Yes. Then it was followed by the written test, written examination. Written examination, there were also two type of papers, A and B. Okay. So I got paper B. And that was quite easy for me. Okay. So I got a hint that I might get selected for personal interview. Right? Okay. So uske baad result announced hue. 45 people were sitting for the return interview. 45 were eligible for return interview. Uh-huh. And only 6 got selected for personal interview. Achha. And in that, my name was 4th. Oh. Okay. So, I went inside. I gave my interview. And my interview was around 50 minutes. 50 minutes. So that was your turning point of life. Huh. So that was 50 minutes. Yeah. So after that, sabka khatam hua. We need to wait for results. Yes. And then they selected two people out of 45 only two were selected. But total class rank was 72. So from that, so out of from 72 only two got selected for UPL. UPL internship. Internship. Okay. Internship. We did 1 month internship. I did my internship in unit 3. Then after internship, we were called HO, Mumbai HO. Okay. Then we need to present the presentation of the activities we have completed in 1 month. So while presenting also, there were some questions. So, achhe the. And then after that was also followed by a personal interview of head HR and a head technical department and all. Oh. ग्रेट। सो आई वाज लाइक अरे यार ये क्या हो गया, मैंने तो सारे लेक्चर भरे थे, अब कम आएंगे। सो देयर वाज थोड़ा टेक्निकल, थोड़ा एचआर, थोड़ा मिला के, सो ओके इंटरव्यू हो गया, सब हो गया। एंड ऑन इफ आई रिमेम्बर द डेट, ऑन 8th August 2017 आई गॉट अ कॉल फ्रॉम एचआर and she said that you are placed in UPL. Great. That was my journey of being selected in UPL. nice. And what about you, Sonali? What was the biggest change that has happened in your life when you first joined the company? See, in electrical engineer, people all say the girl can't do as an job of electrical engineer. That was a myth of the people's. But when I entered there,
and it was really a changing moment. Like you are a girl and you are doing as an electrical engineer. Even my department was shocking that you are a girl and you want to work. And how many girls were there in your class? In my class, 6 were there. Oh. And all have gone for different field, not as an electrical. But I am only the girl who is doing as an electrical engineer. Industries, I can say. So I have just changed their mind by working there. So I have also heard, being a girl, I have also heard that how can a girl be chemical engineer, or how can a girl do engineering? Right. And hope you both have also heard this. Yes. So what was your reaction when you first heard this thing? And how are you handling such minded people? See, first of all, we should remove from our mind that we are a girl and we can't do anything, right? In this world, both are equal. If we don't think, the things won't come in practical also. If we make a boundaries for ourselves, yes, then yes. This boundary will continue for. Yes, ever. It is as the mindset. Mindset. Also, like studying with studying with males or boys in a class of same age is very different than working in an industry with people of different ages. Yes, it is just the new world to me. Yes. So, yeah, for every girl, like, she said, okay, main to kar lungi. Then also, being in that environment and adapting that environment is... That's the main change or main challenge that a girl needs. But then also, jitna wo hota hai na, ke, if a girl goes in industry, she needs to take care of her clothing, she needs to take care of her discipline, or she needs to take care of her behavior with the male people and all. So I guess people are supportive. Okay. Even if I go in plants, ask. I personally interact with all workers, contract workers and all. Technicians and all, yes. So, they are not like, ke, hum ladki ladki kha jayenge. Okay. That's the myth, na, ke ladki survive kaise karegi. Yes. So, I think for that also, there is a good support in industries as well. And yes, as she said, mindset plays a very important role. Yes. If you are willing, then everything will help you to achieve your goals. You said right. Now, imagine karo ki aapka bank balance pura full hai, theek hai? Aapke paas bahut sare paise aa gaye, maan lo. To aapke mind mein jo sabse pehli cheez aayi ki main ye isme invest karungi, ya matlab mera jo first cheez hai main ye karungi. To wo kya hai dono ke? Sonali. एक चीज मीन्स पेरेंट्स को एक चीज गिफ्ट करनी रहती है. हम सोचे कि हाँ, तो मतलब आप गिफ्ट करोगे ये ना. और आप शिप्रा? अगर मेरे पास बहुत सारे पैसे हैं तो मैं एक कार खरीदूंगी. अच्छा. फैमिली को एक ट्रिप पे ले जाऊंगी. अच्छा, दोनों की फैमिली मतलब गिफ्ट और कार और ये सब. ठीक है, तो अब मेन क्वेश्चन पे आते हैं कि आपकी जो फर्स्ट सैलरी थी वो आपने कहाँ और कैसे यूज करी थी? मैं गिफ्टिंग. अच्छा, आपने गिफ्ट किया था. अच्छा, और आपने कार गिफ्ट करी फैमिली को? नहीं, लेकिन पहली सैलरी इतनी बड़ी थोड़ी होती है, इतनी नहीं होती. हाँ, तो अभी तक कहाँ तक आए, उस तक आधा कुछ बजट नहीं हुआ, तो खर्चा बहुत हो जाता है यार. अच्छा, तो मतलब आपने जो आपकी फैमिली फर्स्ट जो सैलरी थी वो आपने फैमिली पर ही लगाई? अच्छा, सबको कुछ ना कुछ, इवन ग्रैंड पेरेंट्स को भी कुछ ना कुछ. अच्छा, सबको लेके चले. सबको लेके चलो. ठीक ठीक. इवन डोनेटेड फॉर द पुअर. ओह, नाइस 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 नाइस. फिर उसके बाद में एक क्रीप क्वेश्चन है. आपके टाइम मतलब आपका कोई कॉलेज क्रश? अरे यार, क्रश तो होगा, ये तो सीधी सी बात है. बट अभी याद भी नहीं आया ना. ओके. हाँ हाँ, अभी याद नहीं आएगा. ठीक. सो मूविंग टू द थर्ड सेगमेंट दैट इज मेड फॉर दिस पॉडकास्ट ओनली. I'll be asking you one question. For one question, you have to give 4 related answers. So my first question is, 4 rumors that you took very seriously during your college life. याद है कुछ? याद. तो 4 rumors जैसे.
कि यू हैव टू मेंटेन फुल अटेंडेंस सो यू विल गेट मार्क्स बट एक्चुअली दे वर गिविंग दैट मार्क्स अच्छा तो अटेंडेंस वाज फर्स्ट थिंग सेकंड दूसरा हाँ कॉलेज लाइफ में अब मजे होंगे अच्छा ओके समझ गए फिर तीसरा नहीं लेकिन किए थे मजे ऐसा नहीं कि बिल्कुल भी नहीं किए एकदम स्कूल नहीं था बट अच्छा ओके थोड़ा बहुत हम दूसरे क्वेश्चन पे जाते हैं कि नेम टॉप फोर फेमस गर्ल ड्यूरिंग योर टाइम टॉप फोर फेमस फेमस गर्ल फ्रॉम योर बैच अद्वितीय सेकंड भूमि थर्ड तीसरा क्वेश्चन नेम टॉप फोर फेमस बॉयज उसका तो कोई भी आइडिया नहीं कोई फेमस नहीं था कोई फेमस सब ऐसे नॉर्मल सरनेम आई कैन रिमेम्बर बट नेम अच्छा सरनेम बोल दो दे आर फ्रॉम मैकेनिकल आई थिंक ओके फोर्थ क्वेश्चन मोस्ट कॉमन रीजन टू हैव लीव एट कॉलेज मोस्ट कॉमन रीजन हाँ रीजन आप ऐसे ही सीधा बोल के जाते थे कि हम एक्स वाई जेड रीजन से बाहर जा रहे हैं मोस्टली हम बाहर जाते नहीं थे बाहर निकलो दो घंटे वहाँ पे वेट करो 5 o'clock फिर कैंटीन में जाके बैठ जाते थे इफ मूड ना हो तो फोर मोस्ट फेवरेट क्वेश्चन आस्क्ड बाय योर रिलेटिव्स रिलेटिव्स कितना बड़ा रोल प्ले करते हैं अपनी लाइफ में बेटा आप क्या करोगे पढ़ाई के बाद कितने मार्क्स आ रहे हैं आपके एग्जाम कब होगी हाँ एग्जाम कब होगी पर सबसे बड़ा पढ़ाई के बाद क्या करोगे जॉब करनी है पढ़ाई करनी है क्या करना है कुछ सोचा है कि शादी करनी है गर्ल्स के लिए ये क्वेश्चन शादी कब करनी है मुझे भी बुला लेना सो नाउ वी विल स्टार्ट अवर नेक्स्ट सेगमेंट दैट इज रैपिड फायर राउंड तो आपको जल्दी जल्दी आंसर बोलना है ठीक है आप सोचोगे नहीं हाँ बताइए फर्स्ट क्वेश्चन योर फेवरेट हीरो विजय देवरकोंडा ओके सेकंड क्वेश्चन टू होम यू विल किल मैरी एंड क्रश नवाजुद्दीन सिद्दीकी पंकज त्रिपाठी या मनोज वाजपेयी किल पंकज त्रिपाठी मैरी मनोज वाजपेयी एंड क्रश ऑन थर्ड वन आप सेम नहीं नहीं सेम कैसे तो किल नवाज और क्रश पंकज मैरी मनोज अच्छा ओके थर्ड क्वेश्चन टॉम एंड जेरी और शिनचैन आपको हमें कुछ हमारे प्रॉप्स आएंगे और मैं बोलूंगी आपको वो चीज करके दिखानी है सो फर्स्ट हमारे प्रॉप्स लाए जाए जल्दी जल्दी तब तक आप कॉफी पी सकते हो हमने इतना खर्चा किया है आप इसको यूटिलाइज करें नहीं वैसे कॉफी अच्छी है तो हमारे प्रॉप्स आ गए हैं और आपको सबसे पहले तो बाइसेप्स करके दिखाना है बाइसेप्स हाँ और जो सबसे ज्यादा करेगा उसको हम गिफ्ट हैम्पर देंगे ठीक तो चलो शिप्रा चलो जो अरे यार अच्छा गिनती आती है इंजीनियरिंग कर रही हो चलो नहीं तो इंजीनियर्स को बहुत कुछ आता भी है बहुत कुछ नहीं भी आता एक दो शिप्रा जीत गई चलो दूसरा उठाओ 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 ट्राइसेप्स और करके दिखाओ ओ माय गॉड हैम्पर मिलेगा एक दो नहीं इसके ना हम मसाज कराने के वो लेंगे मसाज करके देनी पड़ेगी इसमें भी शिप्रा वॉन्ट तीसरा शोल्डर करके दिखाओ इसमें भी शिप्रा चलो ठीक है हैम्पर सोनाली को नहीं मिलने वाला और अभी दूसरा आपका दूसरा टास्क है कि आपको एक ही फ्लो में कच्चा कद्दू पक्का कद्दू 5 बार एक ही फ्लो में बोलना है अच्छा कच्चा कद्दू पक्का कद्दू एक ही फ्लो में चलो कच्चा
जो 5 बार बोलेगा उसको हैम्पर मिलेगा. ओके कितने हैम्पर दे रहे हो यार? हां हमारे पास बहुत है, हमारा बजट बहुत है. फिर से एक बार बोलो. कच्चा कद्दू पक्का कद्दू, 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 कच्चा कद्दू पक्का कद्दू. ये तो 4 बार हुआ. 5 बार हो गया. 5 हो गया इसके लिए पूरा गिनती आती है. अब आप बोलो. चलो कच्चा कद्दू पक्का कद्दू, कच्चा कद्दू पक्का कद्दू, कच्चा कद्दू पक्का कद्दू, कच्चा कद्दू पक्का कद्दू, कच्चा कद्दू पक्का कद्दू. ठीक इसमें टाई हो गया, इसमें किसी को नहीं मिलने वाला. दूसरा ये कोई बात नहीं. हाँ तो वो तो एक जीतता, हमारे पास इतना बजट भी नहीं है. दूसरा आता है पके पेड़ का पका पपीता. पके पेड़ का पका पपीता, पके पेड़ का पका गया. चिवड़ा हैम्पर चाहिए तो चालू पड़ जाओ. पके पेड़ का पका पपीता, पके पेड़ का पका पपीता, पके पेड़ का ये भी गया. चलो हैम्पर हमारे ही रहेंगे अभी तो. नहीं पहले वाले तो मिलेंगे ना, बाई सरप्राइज सबके. अरे दे देंगे. हाँ ठीक. उसके बाद में अभी अपने 5th सेगमेंट पे आते हैं जिसमें रिडल्स हैं. ठीक है तो पहला क्वेश्चन है, व्हाट इज वाइट व्हेन इट्स डर्टी? व्हाट इज वाइट व्हेन इट्स डर्टी? आप एलकेजी यूकेजी से देखते आ रहे हो. ब्लैक बोर्ड. हाँ ब्लैक बोर्ड सही है, सही है. उसके बाद में व्हाट इज फुल ऑफ होल्स बट स्टिल होल्ड्स वाटर? स्पंज. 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 तीसरा, व्हाट हैज 13 हार्ट्स बट नो ऑर्गन्स? 13 हार्ट्स. पैक ऑफ कार्ड्स. ओके सारे क्वेश्चन लगता है पढ़ लिए तुमने. व्हाट हैज 4 लेग्स बट कांट मूव? टेबल. हाँ बराबर है. दूसरे क्वेश्चन पे, व्हाट टीचेस विदाउट टॉकिंग? विदाउट टॉकिंग. विदाउट टॉकिंग. व्हाट टीचेस यू विदाउट टॉकिंग? इसको भी आप एलकेजी यूकेजी से यूज कर रहे हो. टाइम. नो. हाँ इट कैन बी आंसर बट द आंसर वॉज बुक. ओके अरे यार. अरे फिर 7th क्वेश्चन है, व्हाट इज लाइटर देन एयर बट कैन नॉट बी लिफ्टेड? Lighter than air but cannot be lifted. सोचो सोचो. Lighter than air. Bubble. आगे का क्वेश्चन. What is the end of everything? End of everything. Darkness. Everything. Letter G. G. What has lake but no water? Lake but no water. But no water. What has lake but no water? Map. Wow. What is the one thing that everyone of us are doing right now? बातें. बातें. Talking. जो हमको देख रहा है वो बात नहीं कर रहा, वो भी वही चीज कर रहा है. Seeing. Listening. और क्या बच गया यार? Breathing. टाइम टू वाइंड अप अवर सेशन. सो आई वुड आस्क फॉर द लास्ट वन पीस ऑफ एडवाइस दैट यू विल गिव टू जूनियर लाइक मी. ओके टेक द प्लेसमेंट व्हिच कम्स फर्स्ट. फर्स्ट द कंपनी व्हिच कम फर्स्ट. ओके वी शुड गो फॉर इट. यस. हां देन Enjoy your life. मस्ती करो, सब होता रहेगा. मस्ती करो, सब होगा. Even in college, even in company. Live your life. Because these days won't come back. Won't come back. Because every one of you have experienced COVID. Yes. COVID का जो time है, where people have the thing but can't do. Yes, yes. So enjoy your life with your studies. Okay. Yes. तो अब चलते हैं. इसका हैम्पर कौन देगा? अच्छा। इतने सारे हार्ट ट्राइसेप बाइसेप मरवाया तो हमारे पास तो फिलहाल तो एक ही हैम्पर है तो कौन लेगा? अब जीता जो है उसे ही डिजर्व करना चाहिए. अरे ठीक है, हम फ्रेंड से हम बांट लेंगे. बट इफ शी शेयरिंग पे आ गए आप लोग तो लो किसको? सोनाली शिप्रा. नहीं कोई बात हुई क्या? मतलब इसमें भी पूछना है. लो तो बहुत सारे ट्राइसेप्स. बाकी मेरे पास सेकंड हैम्पर भी था अगर किसी को चाहिए तो. Oh wow. Thank you for coming. Thank you. Thank you.
भी करोगे।